main point, which is Manipur, but there are a few short points I'd like to make before. Whenever I think of this government, the first thought that comes to my mind, the word that comes to my mind, is hubris. I'd like to quote the Mahatma Gandhi, it is unwise to be too sure of one's wisdom. Every time this government talks, they're only not talking about the moment. It's the future. Hum to aane wale, aap to khatam hone wale. Every opposition to hey, this is a democracy. We should encourage each other. And while this is going on, the only word I can think of for the attitude and the approach, even the ministers, when we are sitting here, say, "Arey, inko to house chala nahi nahi hai, ye nahi karna chahte." Abhi to jumme jumme aaye ho Rajya Sabha se. And then you are going to judge us. Bhul gaye, aap to the nahi tab. Pata nahi kaun se government mein kaam karte the tab. They are judging all members of parliament. We are not officers, we are public servants. Pradhan sevak, jaise Pradhan Mantri bolte, hum bhi sevak hi yahan baithe. Usi ke liye to khade hai yahan. So it's the attitude of this government is hubris, there is no other word. And why are we feeling? Jaise nau ratna, inko bada shock hai aisa bolne ka. So nau ratna, nau saal, because they had this big campaign, all the ministers were sent all over the country to talk about the new 9 points. In 9 years, the achievements, in short I'll say, what is in 9 years the great achievements of this government? Is state governments toppled by the BJP? Is this fair democracy? Price rise, mehngai, bahut ho gayi mehngai ki maar, ab ki baar, shayad sabko yaad hoga. LPG ki price, Karnataka election ne dikha diya LPG ka kya hota hai fair. Institute broken. How many institutes have been broken? Jumle pe jumla, I like Amit Shah ji, sach bolte aapki baat, side se bahut kam. ये वो या गडकरी साहब बोले थे कि ये जुमला ये गले की हड्डी हो गया ना नीचे जा रही है ना बाहर आ रही है दैट इज द प्रॉब्लम इंडेक्सेस व्हिच हैव शोन वेयर ग्लोबली इंडिया हैज फॉलन एंटी फेडरल कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का तो बोल बोल के हम थक गए इंडिकेटर्स ऑफ द इकोनॉमी व्हिच आई विल बी कमिंग टू इन 2 मिनट्स एंड लॉ एंड ऑर्डर व्हिच इज अलार्मिंग इन मणिपुर हरियाणा जे एंड के एंड वन और टू केसेज ऑफ महाराष्ट्र सर 9 ईयर्स में 9 साल में 9 सरकारें बीजेपी ने गिराई है अरुणाचल उत्तराखंड मणिपुर मेघालय कर्नाटका गोवा मध्य प्रदेश पुडुचेरी और महाराष्ट्र 2 बार दिस इज इट एंड व्हाट इज इट 7 सिंस ऑफ महात्मा गांधी पॉलिटिक्स उस दिन मुझे अच्छा लगा जब अमित शाह जी बोल रहे थे सिद्धांत के बारे में आई द 7 सिंस ऑफ महात्मा गांधी उसमें का एक है पॉलिटिक्स विदाउट प्रिंसिपल्स और मुझे याद है जब बीजेपी सरकार में नहीं थी तब कह रही थी पार्टी विद अ डिफरेंस हाउ आर यू अ पार्टी विद अ डिफरेंस 9 साल में 9 सरकारें गिनवाई है मैंने फिर बहुत हो गई महंगाई की मार आई थिंक प्रोफेसर रॉय जस्ट टच्ड ऑन सम ऑफ इट ही ओनली स्पोक अबाउट टमाटो प्याज का क्या है दाल का क्या है आटे का क्या है नमक का क्या है चावल का क्या है तेल का क्या है चाय और दूध टोटल जब यूपीए की सरकार थी ये सारी थाली 500 रुपये के अंदर बचती थी आज भाव आप देखेंगे तो 1000 के ऊपर इस सबका हो दैट इज द फूड इन्फ्लेशन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम बहुत हो गई महंगाई की मार प्याज के बारे में और दूध का मैं छोटा उदाहरण दूं प्याज के बारे में मैंने जब ग्लट महाराष्ट्र में इतना प्याज था मैं विनती करके थक गई कॉमर्स मिनिस्ट्री को पीयूष जी गोयल को मैंने ट्वीट भी किया था उनका जवाब भी आया था कि आप ये प्याज जो महाराष्ट्र में पड़ा है कोई नहीं ले रहा है उसको प्लीज आप एक बाहर भेज दीजिए बिकॉज ग्लोबली There were less onions. There was no production, but India had a surplus. Why did you do this? This is why we have no confidence in this government. Milk. आज यहाँ से उपज दिखा रहे थे आप production. उसमें दिखा रहे थे milk का बहुत अच्छा production यहाँ. Why I don't have in this? I don't have the confidence in this government because it's anti-farmer. Yes. Farm laws के बारे में आपने बोला. Doubling of income के बारे में बोला. कौन सा income double हुआ? दूध के बारे में इसी सरकार ने एक ordinance, एक paper निकाला था. कि वी विल अलाउ इम्पोर्ट ऑफ मिल्क फ्रॉम अब्रॉड वेन देर इज सरप्लस इन दिस कंट्री यहां के किसान को भाव नहीं मिल रहा है तो आप बाहर से क्यों दूध ला रहे प्याज तो नहीं भेज रहे प्याज जाने के लिए मनाही है यहां किसान मर रहा है लेकिन बाहर से दूध आप लाएंगे वो अलाउड है हाउ कैन वी हैव कॉन्फिडेंस इन दिस गवर्नमेंट सर हाउ कैन वी हैव फेथ इन दिस गवर्नमेंट इंडियन रैकी इंडियन आई एम नॉट यील्डिंग मोदी जी Modi ji, I will happy to table. Mr. Pawar had written to the minister. I'll be happy to table it. I will 100%. I will table it.
I will table it if he is. I will 100% table it. I have no problem because Mr. Pawar had only written to one of your ministers, and that ordinance, that letter had come to Government of Maharashtra. I'd be happy to do it. Prashant Bhushan ji, there's a tweet I remember where there were issues raised. Achhe din kehte the aap, achhe din aayenge. Main puchna chahti hu. Health and Survey Index, India's gone down. Hunger Index, down. Human Freedom Index, down. World Happiness Index, down. Environment Protection Index, down. Gender Equality, down. Democracy, down. So many, aur kitne bhi padha hua table kar dungi, sir. Anti-Cooperative Federalism. कितने आपको घिनवाऊ जा, आप तो थके मेरा भाषण सुन सुन के. अभी मैं संक्षेप में बोलूंगी बिकॉज आई थिंक सौगता बाबू हैज ऑलरेडी स्पोकन दैट पॉइंट, आई वोंट रिपीट इट. सबका साथ, सबका विकास और सबका प्रयास. हॉरिफिक डेथ ऑफ 288 पीपल. वंदे भारत की बात करते, अच्छी बात है, मैं उसका स्वागत करती हूँ, लेकिन वंदे भारत के साथ अगर गरीब ट्रेन और रहते, गरीब रथ होते, तो मैं भी इनके साथ बोलती कि अच्छी बात है. और वंदे भारत में कौन सी ट्रेनें रुकती है? मेरे निर्वाचन क्षेत्र में तीन स्टेशन है, दौंड, नीरा, भिगवंड. सब ट्रेन वहां की बंद कर दी है, नो स्टॉपेजेस. क्या करूं उस वंदे भारत का? ऐसी जाती है जब से एक सेकंड में. बस देखे जाए, बच्चों को दिखाए कि यूपीए की सरकार जब थी ना, तो यहाँ 10-10 ट्रेनें रुका करती थी. ये जब एनडीए की सरकार आई ना बेटा, ये बहुत अच्छा है, अच्छा है, यह ट्रेन जाती थी, आज रुकती नहीं है. और वंदे भारत गरीब के लिए नहीं है, गरीब रथ गरीब के लिए है. जहां दौंड स्टेशन में रुकती थी ट्रेन, वहां का किसान पूना जाता था, वहां का मेहनत करने वाला बच्चा सीखने के लिए वहां जाता था, वहां के जो लोग हैं लेबर डिपार्टमेंट, वो वहां से उस ट्रेन से जाते थे. आज एक दिन भी नहीं रहती, एक ट्रेन वहां नहीं रुकती. हम स्टॉपेज मांग मांग के थक गए. और परसों जो प्रधानमंत्री का प्रोग्राम हुआ था, उसमें बड़ा कार्यक्रम, बड़ा मंडप लगा था, बड़ा चाय कॉफी हुआ था, लेकिन दौंड में ट्रेन नहीं रुकी, वंदे भारत रुक रही है. बस प्रोग्राम तो हो गया और एक जुमला हो गया. मैं वंदे भारत के खिलाफ नहीं हूँ, डेवलपमेंट के खिलाफ नहीं हूँ, लेकिन ये है.